उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने जूनियर असिस्टेंट भर्ती के लिए टाइपिंग टेस्ट की तिथि घोषित कर दी है। आयोग ने इस संबंध में नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसमें बताया गया है कि जूनियर असिस्टेंट पद के लिए टाइपिंग टेस्ट का आयोजन 23 जून 2021 से किया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड जल्द ही जारी किए जाएंगे। अभ्यर्थी इसे UPSSC की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकेंगे। आयोग ने अपनी नोटिस में कहा है कि विज्ञापन संख्या 4 परीक्षा/2019 जूनियर असिस्टेंट सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2019 की लिखित परीक्षा में अर्हत पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनका टाइपिंग टेस्ट 23 जून 2021 से कराया जाना निर्धारित किया गया है। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र और एडमिट कार्ड के संबंध में यथासमय आयोग की वेबसाइट के माध्यम से सूचित किया जाएगा। ये भर्ती प्रक्रिया जूनियर असिस्टेंट के 1186 पदों के भरने के लिए चल रही है। इसके लिए आवेदन प्रक्रिया 26 जून से 20 जुलाई 2019 तक हुई थी। जूनियर असिस्टेंट के पदों पर चयनित अभ्यर्थियों के उत्तर प्रदेश के विभिन्न सरकारी विभागों में नियुक्त किया जाएगा। जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट का पैटर्न टाइपिंग टेस्ट कंप्यूटर लैपटॉप पर होगा। हिंदी में न्यूनतम 25 शब्द प्रति मिनट और अंग्रेजी में 30 शब्द प्रति मिनट टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। UPSSC ने विज्ञापन संख्या 25 परीक्षा/2016 कंप्यूटर ऑपरेटर सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016 के लिए लिखित परीक्षा में अर्हत पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनका टाइपिंग टेस्ट 21 जून को होगा। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र और एडमिट कार्ड के बारे में यथासमय आयोग की वेबसाइट के माध्यम से सूचित किया जाएगा।